तो दोस्तों ये iPod क्लासिक 6th जेन। आज हम इस iPod को पूरा डिसअसेंबल करने वाले हैं। इस iPod के बैक कवर को मेन बॉडी से विदाउट एनी डैमेज सेपरेट करना इम्पॉसिबल है, बिकॉज ये पूरा ही मेटल का बना हुआ है। इसके पैक में कोई भी ग्लू या फिर स्क्रूज का यूज नहीं हुआ है। ये पूरा बैग जो है वो क्लिप्स के थ्रू इस पूरे मेन बॉडी में अटैच्ड है। आई डोंट नो इसको एप्पल भी कैसे खोल पा रहा होगा। तो चलिए इसके अंदर क्या क्या है वो देखते हैं।